साहसी चिड़िया। एक बड़े से घने जंगल में आग लग गई तो सभी जानवर भागने लगे। पूरे जंगल में हड़बड़ी सी मच गई। सब अपनी जान बचा जंगल छोड़ भागने लगे। तभी एक नन्ही सी चिड़िया ने यह सब देखा तो हैरान रह गई कि आग तो कोई बुझा नहीं रहा, बस सब भाग रहे हैं। तो फौरन पास की नदी पर गई और अपनी छोटी सी चोंच में पानी भर लाई और जलती हुई आग पर फेंक दिया। इसी तरह उसने ना जाने कितने चक्कर लगाए। बार बार वो जाती, अपनी चोंच पानी से भरती और आग पर फेंक देती। यह सब कुछ और जानवर भी देख रहे थे। वो सब चिड़िया पर हंस रहे थे और कह रहे थे, चिड़िया रानी, तुम्हारे इस चोंच भर पानी से आग नहीं बुझेगी। तुम तो अपनी जान बचा भाग लो। तब चिड़िया ने जवाब दिया, अरे भाग तो मैं भी सकती हूँ, तुम डरपोक जानवरों की तरह, पर मैं तो आग बुझाने की कोशिश कर रही हूँ, अपना जंगल बचाने के लिए। चिड़िया की बात सुन सबका सर शर्म से झुक गया। तब सब ने मिलकर भागते हुए और जानवरों और पक्षियों को रोक कर समझाया और फिर सब ने मिलकर नदी के पानी से जंगल में लगी आग पर काबू पा लिया। तभी कहते हैं कि बुरे वक्त में साहस और बुद्धिमत्ता से काम लो तो जीत होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बने रहिए और ऐसी सारी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल स्कूल वाला टीच को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।